Good morning student, welcome to Maharaja Agrawal online classes. Today we are going to study class 5th English literature lesson 2nd The sounds of the sea यानी कि समुद्र की आवाज़. The Sound of Sea is an autobiography by Mr. Ved Mehta. ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? ऑटोबायोग्राफी क्या होती है? आत्मकथा. ठीक है. बायोग्राफी क्या होती है? आत्मकथा है किसकी? वेद मेहता की. ऑटोबायोग्राफी इज़ अ कलेक्शन ऑफ वंस मेमोरी बाय वनसेल्फ. मतलब ये किसी की यादों का एक कलेक्शन है. ठीक है, उन्हीं के द्वारा. बायोग्राफी कैन बी रिटन बाय एनी ऑथर. बायोग्राफी कोई भी ऑथर लिख सकता है. लेकिन जो ऑटोबायोग्राफी होती है ऑथर के बारे में, वो उसे खुद लिखता है. लाइफ इज़ अ जर्नी, इट इज़ अ मिक्सचर ऑफ हैप्पीनेस एंड सैडनेस. ज़िंदगी एक सफ़र है जिसमें सुख और दुख दोनों ही हैं. इट प्रेजेंट डिफरेंट सिचुएशन बिफोर अस टू टेस्ट आवर सेल्फ. हमारी लाइफ में हमारी जो लाइफ है वो हमारे सामने अलग अलग सिचुएशंस लेके आती हैं हमें टेस्ट करने के लिए. इट विल मेक अस हैप्पी, सैड और एंग्री, बट वन थिंग टू रिमेंबर इज़ इट इज़ जस्ट अ टेस्ट विच विल डिसाइड इफ़ वी आर गोइंग टू बी स्ट्रोंगर और नॉट. ये जो टेस्ट हैं ये हमें खुश करेंगे, दुखी करेंगे, गुस्सा दिलाएंगे. लेकिन ये सब एक चीज़ हमेशा याद रखना, ये जो टेस्ट होते हैं वो ये डिसाइड करते हैं कि हम कितने स्ट्रॉन्ग हुए हैं या नहीं. ये हमें कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी देता है. एंड द ओनली थिंग टू डू इज़ चूज़ एंड स्ट्राइव. और एक ही चीज़ हमें इन अपॉर्चुनिटीज़ को क्या करना है? चूज़ करना है और अपने सक्सेस की तरफ बढ़ना है. There are many persons who wrote their life journey to acquaint others with their sweet and sour experience. कई सारे ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने अपने जीवन के बारे में लिखा है ताकि लोगों को पता चल सके कि उनके जीवन में कौन कौन से अच्छे और बुरे एक्सपीरियंसेस हुए हैं. ऐसी जो राइटिंग होती है इसे हम क्या कहते हैं? बायोग्राफी. shows that every person faces same type of situation but the way to handle them makes a difference. ये ऑटोबायोग्राफीज हमें क्या बताती हैं कि हर एक इंसान के जीवन में सेम तरीके की सिचुएशन आती है, लेकिन उनको हैंडल करने का तरीका कैसा होता है? अलग होता है. लेट्स रीड अ कंटेक्चुअल पार्ट ऑफ एन ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ वेल नोन राइटर वेद प्रकाश मेहता. अब ये जो चैप्टर है इसमें हम क्या पढ़ेंगे? वेद प्रकाश मेहता की जो ऑटोबायोग्राफी है उसका एक कुछ पार्ट इस स्टोरी में दिया गया है. वेद प्रकाश मेहता अ ब्लाइंड मैन. वेद प्रकाश मेहता एक अंधे आदमी थे जिन्हें दिखाई नहीं देता था. रोट हिज लाइफ एक्सपीरियंस इन अ बुक नेम्ड फेस टू फेस इन 1957. इन्होंने अपने लाइफ के एक्सपीरियंसेस को एक बुक में लिखा था जिसका नाम है फेस टू फेस, 1957 में जो रिलीज़ हुई थी. ही लॉस्ट हिज साइट एट द एज ऑफ 4 ड्यू टू कैरेब्रोस्पाइनल मेनिंगिटिस. तो इन्होंने अपनी जो नज़र थी वो खो दी थी जब ये 4 साल के थे. ये डिसीज़ होती है सेरिब्रोस्पाइनल मेनिंगिटिस. इसके चलते ये एक दिमागी बीमारी है जिसके चलते इन्होंने अपनी आंखें खो दी थी. जस्ट बिफोर इस 5th बर्थडे, उनके 5th बर्थडे के कुछ टाइम पहले ही उन्हें बहुत दूर एक स्कूल में भेज दिया गया था जहाँ पे जो बच्चे देख नहीं सकते हैं वो पढ़ते थे. द टेक्स्ट डिस्क्राइब्स वेद्स मेमोरी ऑफ एक्सपीरियंसिंग सी फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम ऑन अ स्कूल ट्रिप. ये जो टेक्स्ट दिया हुआ है इसमें ये हमें ये बताता है कि जब पहली बार वेद सर ने सी को एक्सपीरियंस किया था, पहली बार जब वो स्कूल ट्रिप पर गए थे. एट जूहू बीच आई हैव हर्ड अ साउंड आई हैड नेवर हर्ड बिफोर, अ गिगांटिक रोर अल्टरनेटिंग विद द साउंड ऑफ ह्यूज अमाउंट ऑफ वाटर रशिंग आउट. जूहू बीच पे मैंने कुछ ऐसी आवाज़ें सुनी जो कि मैंने पहले नहीं सुनी थी. एक बहुत तेज सी गर्जना थी. किसके साथ? पानी की आवाज़ों के साथ. द साउंड वॉज वेरी डिफरेंट फ्रॉम द माहिम सी बीच विच वॉज क्वाइट लाइक अ कैनल इन लाहौर. ये जो आवाज़ थी ये माहिम बीच जो कि पंजाब में है, लाहौर में है, उससे बहुत अलग थी. क्योंकि जो माहिम सी बीच था वो क्या था? एक नहर सी थी और बहुत शांत थी. आई वॉन्टेड टू रन टूवर्ड्स द साउंड एंड टच इट. मैं उस आवाज़ की तरफ बढ़ना चाहता हूँ, उसको छूना चाहता हूँ, महसूस करना चाहता हूँ कि वो आखिर में है क्या. बट द साइटेड मास्टर हर्डेड अस इनटू अ बॉयज सेक्ट. द साइटेड मास्टर जो था, ये जो आपको आदमी दिख रहा है, ये
इन्होंने क्या किया, बच्चों को कहाँ इकट्ठा किया, बॉयज सैक, मतलब कि एक घर होता है लकड़ी का, उसमें। ही गेव अस ईच पेयर ऑफ बाथिंग ड्रॉअर्स एंड वी गॉट इनटू देम। उन्होंने हम सबको एक बाथिंग ड्रॉअर दे दिया और हम उनमें चले गए। नाउ यू कैन डू वॉट यू लाइक, साइटेड मास्टर सेट। साइटेड मास्टर ने क्या कहा कि अब तुम जो करना चाहते हो वो तुम कर सकते हो, लेकिन ये जो रस्सी जो आपको पिक्चर में दिख रही है, तो वो साइटेड मास्टर कहते हैं कि इस रस्सी के बियॉन्ड, मतलब बाहर मत जाना। आई हेजिटेटेड फॉर अ मोमेंट, मैं थोड़ी देर झिझका, wondering if these two wired lanes and how amid the roar and the rush। और मुझे ये सोच के बहुत मैं झचका और मुझे झिझका और मुझे बहुत अजीब लगा कि ये जो वायर्ड लेंस है, यानी कि ये जो रस्सियाँ हैं, ये रोर और रश के बीच में कैसे आएंगी। आई वुड हियर द साइड मास्टर रिंगिंग द बेल ऑन द अदर साइड ऑफ द रोप। फिर हमें यह आवाज़ आई कि साइटेड मास्टर जो थे वो रोप की दूसरी साइड से घंटी बजा रहे थे। बट द पार्शली ब्लाइंड बॉयज़, जो पार्शली ब्लाइंड थे, यानी कि जो थोड़े ब्लाइंड थे, पूरी तरीके से अंधे नहीं थे, जो थोड़े बहुत अंधे थे, जिन्हें थोड़ा बहुत नहीं दिखाई देता था, वो उस रोर और रश की तरफ भागना चालू कर देते हैं और पीछे चलते हैं। अब्दुल रिबून और वैदी, रास्ते में कोई भी नहीं है और तुम लोग भी दौड़ सकते हो। आई रन टुवर्ड्स द रोर एंड द रश, मैं भी उस रोर और रश की तरफ भागा। द एयर स्मेल्ट ऑफ सॉल्ट एंड कोकोनट, जो हवा थी उसमें किस चीज़ की खुशबू आ रही थी, सॉल्ट, नमक की और नारियल की। देयर वॉज हॉट ग्रेनी ड्राई अंडर ग्राउंड अंडर फुट, मेरे पैरों के नीचे बहुत गर्म और रफ सूखा हुआ ग्राउंड था। इट वॉज सो हॉट दैट आई कुड स्कार्सली बियर टू पुट माई फीट ऑन इट, इतनी गर्मी थी कि मैं मुश्किल से ही अपने पैर उस ज़मीन पर रख पा रहा था। I had to run fast and could not stop to examine it। मुझे तेज़ दौड़ना था क्योंकि मैं अपने आप को रोक नहीं पा रहा था उस चीज़ को एग्जामाइन करने के लिए। सडनली आई वॉज इन द वाटर, मैं अचानक से पानी में पहुंचा। बीइंग कैरीड आउट, और पानी की लहरों से बाहर की तरफ फेंका गया। इट क्लोज्ड ओवर माई हेड, और लहर आई तो वो मेरे सर पे लगी। आई फॉरगॉट एवरीथिंग, मैं सब कुछ भूल गया। आई फेल्ट आई डिड नेवर बीन सो हैप्पी, मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि मैं इससे पहले कभी भी इतना खुश नहीं रहा हूँ। जोल्ट ओपन माई माउथ, मतलब कि एक झटका सा आया जिसने मेरा मुंह खुला का खुला रह गया। आई वॉज रैपिडली स्वालोइंग वाटर दैट टेस्टेड ऑफ टीयर्स, मैं उस पानी को स्वालो यानी कि गुटकने लगा, जो कि किसकी तरह टेस्ट कर रहा था, आंसुओं की तरह। बकेट्स ऑफ देम, मैं उनका ढेर सारा पानी पी गया। आई वॉज फ्लंग बैक, मैं पीछे की तरफ खींचा गया, चोकिंग, और मेरी सांस लेना रुक गया। अगेन द वाटर क्लोज्ड ओवर माई हेड, अब फिर से लहर आई और वो फिर से मेरे सर में लगी। द वाटर रिट्रीटेड, और वो पानी वापस चला गया। आई लाइड ऑन द वाटर, मैं पानी में पड़ा रहा। वंडरिंग इफ द सी कुड टेक मी ऑल द वे टू पंजाब, ये सोचते हुए कि ये समुद्र मुझे कहाँ ले जाए, पंजाब ले जाए। देन आई केम अप अगेंस्ट द रोप, मैं फिर रोप के पीछे से उठा। एज थिक एज द वन यूज्ड, और जो रोप थी वो कितनी मोटी थी, वो जो टग ऑफ वॉर में रोप यूज़ करते हैं उतनी मोटी थी। एंड आई हर्ड द साइट मास्टर कॉलिंग टू मी, और फिर मैंने सुना कि साइट मास्टर मुझे बुला रहा है कि दैट्स फार इनफ, बहुत हुआ, कम बैक यू विल ड्रॉन, वापस आ जाओ नहीं तो तुम डूब जाओगे। वी स्पेंड द डे बाथिंग इन द वाटर एंड रनिंग अराउंड द न्यू ग्राउंड, हमने पूरा दिन अपना समुद्र में नहाते हुए और उस ग्राउंड पे दौड़ते हुए बिताया। यहाँ पे हमारा चैप्टर फिनिश होता है। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।